Hello students, how are you? I hope you all are doing great today. So today we will be learning our very interesting topic, that is short sound of vowel A. Vowel A की जो है बच्चों शॉर्ट साउंड है. प्रैक्टिस राइटिंग ए एज साउंड वर्ड्स. आपको बच्चों इसमें जो ए है उसे एज अ साउंड वर्ड जो है यहाँ पे प्रैक्टिस करना है. सबसे पहला वर्ड है बच्चों हमारा एट. कैसे बनेगा मैम? ए एंड टी से, दिस इज एट. नेक्स्ट लेटर है बच्चों हमारा एज. एज हम कैसे लिखेंगे? ए और एस से बना एज. ए डी एड. एन हमारा किससे बना है बच्चों? मैम ए और एन से बच्चों, दिस इज एन. एम किससे बना है बच्चों? वेरी गुड मैम, ए और एम से बच्चों,